ये देखो बच्चों, क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये ऊंचाई पर भारी सामान को सावधानी से रखने में मदद करती है। ये देखो बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये नालियां बनाने और पुरानी मिट्टी हटाने में काम आती है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये निर्माण स्थल से सामग्री ढोने के लिए तेजी से चलता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सामग्री को घुमाकर बराबर मिश्रण तैयार करता है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये भारी जमीन को धकेलकर रास्ता साफ करता है। ये देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये गोदाम में सामान को ऊंचाई पर रखने में उपयोग होती है। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क की सतह को मजबूत और चिकना बनाता है। ये देखो बच्चों, बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये छोटी जगहों में खुदाई और उठाने दोनों काम करता है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये ढेर से रेत उठाकर ट्रक में भरने में मदद करता है। ये देखो बच्चों, ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर मशीन कहते हैं। ये सड़क की ऊपरी परत को सीधा करने के लिए चलती है। ये देखो बच्चों, जेसीबी। जेसीबी को हिंदी में जेसीबी मशीन कहते हैं। ये कई औजार बदलकर अलग अलग काम कर सकती है। ये देखो बच्चों, पेवर मशीन। पेवर मशीन को हिंदी में पेवर मशीन कहते हैं। ये नई सड़क पर डामर को समान रूप से फैलाती है। ये देखो बच्चों, कंपैक्टर। कंपैक्टर को हिंदी में कंपैक्टर कहते हैं। ये मिट्टी और बजरी को कसकर दबाता है। ये देखो बच्चों, टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये ऊंची इमारतों के निर्माण में बहुत उपयोगी होती है। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में छोटी लोडर मशीन कहते हैं। ये तेजी से घूमकर कम जगह में काम करती है। ये देखो बच्चों, एस्फाल्ट मिक्सर। एस्फाल्ट मिक्सर को हिंदी में डामर मिक्सर कहते हैं। ये सड़क के लिए गरम डामर तैयार करता है। ये देखो बच्चों, ट्रेंच डिगर। ट्रेंच डिगर को हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये पाइपलाइन डालने के लिए सीधी खाई बनाती है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप को हिंदी में कंक्रीट पंप कहते हैं। ये दूर और ऊंची जगह तक कंक्रीट पहुंचाता है। ये देखो बच्चों, हाइड्रोलिक ब्रेकर। हाइड्रोलिक ब्रेकर को हिंदी में हाइड्रोलिक ब्रेकर कहते हैं। ये मजबूत कंक्रीट और चट्टानों को तोड़ने में इस्तेमाल होता है। ये देखो बच्चों, बूम लिफ्ट। बूम लिफ्ट को हिंदी में बूम लिफ्ट कहते हैं। ये काम करने वालों को ऊंचाई तक सुरक्षित पहुंचाने में मदद करती है। बच्चों, आज आपने 20 कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स की दुनिया को जाना। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे।